So welcome back. Now we want to implement this second latch. ये latch तो हमने already implement किया when you saw that in the previous video. तो let me make a new tab. सर्किट पे आ जाएं और न्यू सर्किट, तो इसको आप नाम भी दे सकते हैं एस बार आर बार लैच, ठीक है, एस बार आर बार लैच, ठीक है। आप ट्राई टू गिव मीनिंगफुल नेम्स टू द टेब्स। तो ये मेरे पास बन गया एक टेब। अब if I look at this latch, this diagram, so I need two NAND gates, ठीक है। तो NAND gates में यहाँ से दो उठा लेता हूँ। ये हो गया एक NAND gate, ये हो गया दूसरा NAND gate। दो मुझे इनपुट्स चाहिए, ठीक है, एस बार आर बार। तो इनपुट्स आप यहाँ से उठा सकते हैं। ये आपका हो गया एक इनपुट, यू कैन लेबल इट एस बार, ठीक है, एस बार। और एक मुझे चाहिए आर बार, तो लेट मी टेक एन इनपुट फ्रॉम देयर। ये इनपुट है और यू कैन लेबल इट। मैं इसको लेबल करता हूँ, कम हियर आर बार, मैंने इसको लेबल किया, ठीक है। अब सिंपली आपने इस तरह इनको कनेक्ट करना है। अच्छा, आपको दो आउटपुट्स भी चाहिए तो आप आउटपुट भी उठा लें। ये आपका हो गया क्यू आउटपुट, तो आप इसको नेम कर लें क्यू, ठीक है। ये आपका हो गया क्यू आउटपुट। और आपको एक चाहिए एक और आउटपुट क्यू बार के लिए, ठीक है। तो वो भी आप इधर प्लेस कर लें, इसको भी लेबल करें क्यू बार, ठीक है। जनाब सिंपली आपने इसी तरह इनको कनेक्ट करना है, एंड देन वी कैन वेरीफाई दिस फंक्शन टेबल। तो ये एस बार इधर कनेक्ट हो रहा है और आर बार जो है वो इधर कनेक्ट हो रहा है। और इस जो ऊपर नैंड गेट के इसका आउटपुट क्यू के साथ है, दैट इज क्यू। नीचे वाला नैंड गेट का आउटपुट क्यू बार है। वी कनेक्टेड देम लाइक दिस। और अब इनको आपने क्रॉस कनेक्ट करना है, ठीक है। तो ये ऊपर जो नैंड गेट का इनपुट है वो यहाँ से जा रहा है, ठीक है। तो ये मैंने क्रॉस कनेक्ट किया। इसी तरह ये जो इनपुट है वो ऊपर वाले गेट का आउटपुट से आ रहा है, ठीक है। तो you can do it like this. It's very easy. Okay, so अब हमने इस फंक्शन टेबल को वेरीफाई करना है। तो अगर मैंने इसको सेट करना हो तो एस बार पे मैंने 0 देना है, आर बार पे मैंने 1 देना है। तो इस बार पे आप दे दें 0 और बार पे दे दें आप 1। तो आप देख लेना क्यों पे 1 आ रहा है, क्यों बार पे 0 आ रहा है। ये सेट हो गया, ठीक है। अब इसके बाद मैं दोनों इनपुट्स 1 1 कर सकता हूँ, ठीक है। एंड इट विल रिमेन इन द सेट स्टेट, ठीक है। आप दोनों इनपुट्स 1 1 करें और ये वो स्टेट चेंज नहीं हुआ, ठीक है, उसी तरह सेट है। अच्छा, तो वी वेरीफाइड दिस सेकंड रो आल्सो। अगर आपने इसको रीसेट करना है तो फिर आपने एस बार पे 1 देना है और आर बार पे 0 देना है, ठीक है। तो एस बार पे आपने 1 देना है, आर बार पे आपने 0 देना है। तो इस बार तो ऑलरेडी 1 है, आर बार को आप 0 करें तो अब ये रीसेट हो गया, ठीक है। क्योंकि अब क्यू में 0 आ गया, क्यू बार में 1 आ गया, में 0 क्यू बार में 1, तो ये रीसेट हो गया। अब अगेन रीसेट करने के बाद मैं दोनों इनपुट्स 1 1 कर सकता हूँ एंड इट विल रिमेन इन द रीसेट स्टेट। तो एस तो पहले से 1 है, आप आर को भी आप 1 कर दें एंड इट इज स्टिल इन द रीसेट स्टेट, ठीक है। तो अभी वेरीफाइड दैट आल्सो, ठीक है। अब अगर आप दोनों इनपुट्स 0 0 करेंगे ना तो फिर आप अनडिफाइंड स्टेट में जाएंगे, दोनों आउटपुट्स फिर 1 1 आएंगे, ठीक है। तो इसको वैसे तो अवॉइड करना चाहिए, लेकिन सिर्फ वेरिफिकेशन के लिए मैं इसको दिखाता हूँ। इसको भी मैंने 0 कर दिया और इसको भी मैंने 0 कर दिया, तो दोनों आउटपुट्स 1 1 आ रहे हैं, ठीक है। दिस इज अनडिफाइंड, इट शुड नॉट बी डन, क्योंकि क्यू और क्यू बार दे शुड बी द कॉम्प्लीमेंट्स ऑफ ईच अदर।